हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रोहित कुमार और स्वागत है आपका अपने चैनल डिजिटल आरके ए टू जेड पर। दोस्तों, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आज के टाइम में इंडिया में सबसे ज़्यादा जो क्रिप्टो करेंसी है उसका दौर चल चुका है और बहुत से ऐसे लोग हैं जो क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या उसको बाई करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें नहीं पता कि उन्हें कैसे करना है, क्या करना है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि आपको सबसे पहले आपके पास एक एक्सचेंजर होना ज़रूरी है। अगर आप क्रिप्टो करेंसी बाय करना चाहते हैं, कोई भी कॉइन बाय करना चाहते हैं, तो बेसिकली आपके पास एक्सचेंजर होना ज़रूरी है, जो कि है आपके पास। ये मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ विच कॉइन स्विच के नाम से एक एक्सचेंजर है। इसमें आप देख सकते हो, ये मेरा खुद का एक पोर्टफोलियो है जिसमें मैंने अलग अलग कॉइन बाय किए हुए हैं, जैसे वी चेन हुआ, स्टेटस हुआ, ज़ीलिका, डिजीबाइट, इथेरियम, क्वांटस्टैम्प, आर्लॉन, यूनिस्वैप, बिटकॉइन, ट्रॉन, एयरस्वैप, डॉज कॉइन, लोस्ट, अल्गोरेंड, बाइनेंस कॉइन, नैप। और दोस्तों, आप देख भी सकते हो कि जितने भी कॉइन मैंने बाय किए हैं, इनमें से सिर्फ़ और सिर्फ एक जो नैम कॉइन है, यही एक लॉस में चल रहा है, जो 26% का मुझे लॉस है। और बाकी सभी अगर आप देखोगे तो इतना हाई प्रॉफिट देके गए हैं। यहाँ ऊपर आप टॉप में देख भी सकते हो कि मैंने टोटल 685 रुपीज़ मैंने इन्वेस्ट किए थे, जो अभी करंटली जिनकी वैल्यू हो चुकी है 1593 रुपीज़। और जो मेरा वॉलेट में भी बैलेंस है 70 रुपीज़, जिसको मैं यूज़ कर सकता हूँ और कोई कॉइन ख़रीदने के लिए। तो दोस्तों, इस तरह से आप भी अगर आप कॉइन ख़रीदना चाहते हो तो सबसे पहले आपको अपने वॉलेट में कुछ मनी डिपॉज़िट करनी पड़ेगी। उसके बाद ही आप इन करेंसीज़, इन कॉइन को ख़रीद सकते हो। देख सकते हो दोस्तों, आपके पास यहाँ अलग अलग तरह के कॉइन हैं। आप जो भी चाहे, जिसका मार्केट में सबसे ज़्यादा रुझान है या आपको लगता है कि ये मार्केट में आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है या अच्छा कैश दे सकता है, तो आप इस पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, एक ये सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है, आप कॉइन स्विच के थ्रू भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों, जो नेक्स्ट ऐप है वो मैं आपको दिखाता हूँ, जो इंडिया की सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट ऐप है, वजीरेक्स। दोस्तों, इस वजीरेक्स पे भी मैं ट्रेड करता हूँ, मैंने इन्वेस्ट किया हुआ है यहाँ पे आप जाके देख सकते हैं मेरा फ़ंड। ये मेरा खुद का पोर्टफोलियो है। यहाँ पर मैंने सिर्फ 4 ही कॉइन में इन्वेस्ट किया है। सबसे पहला कॉइन BTT, बिट टोरेंट। ये आप देख सकते हैं, इसने मुझे काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दिया है। इस कॉइन को मैंने 0.09 पैसे पर ख़रीदा था और ये अभी एट प्रेजेंट 0.74% का हो चुका है। तो दोस्तों, उसके बाद इथेरियम जो मैंने ख़रीदा हुआ है वो भी अच्छा खासा प्रॉफिट में चल रहा है। और BTC तो ऑलवेज़ इन प्रॉफिट। एंड लास्ट जो सबसे इम्पोर्टेंट है, डॉज कॉइन। दोस्तों, डॉज कॉइन की जो कुछ टाइम से अभी जो ग्रोथ है वो रुकी हुई है, लेकिन मैंने ये बाय सिर्फ 1 रुपये पे किया था। मुझे तो इसमें अभी तक प्रॉफिट ही प्रॉफिट है, लेकिन ये जो 4 रुपये 55 पैसे दिखा रहा है, एक टाइम था कि ये 5 रुपये 6 रुपये तक गया और फिर यहाँ पर आके काफ़ी लंबे समय से अभी ये स्टेबल है। फिर भी मैं सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इसको ज़रूर ख़रीद के रखें और ज़रूर इसमें इन्वेस्ट करें। तो थैंक यू गाइज़। आप आगे मैं आपको वीडियो अभी काफ़ी लंबी ना हो जाए, इसलिए मैं आपको सिर्फ बेसिक इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि कैसे आप अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो तो आप किन किन एक्सचेंजर के थ्रू कर सकते हैं। और उसके बाद एक और जो बाइनेंस करके ये है आपका एक्सचेंजर, ये भी काफ़ी अच्छा है। लेकिन अगर मेरे अकॉर्डिंग आप देखो तो मैं सबसे ज़्यादा प्रेफर करूँगा आपको, सबसे ज़्यादा जो इस टाइम पे यूज़ होता है वो होता है वजीरेक्स। इनकी कुछ खूबियाँ हैं, कॉइन स्विच की अपनी कुछ एडवांटेज है, कुछ डिसएडवांटेज हैं। सिमिलरली वजीरेक्स की अपनी कुछ एडवांटेज हैं और कुछ डिसएडवांटेज हैं, और बाइनेंस की भी अपनी कुछ एडवांटेज है और डिसएडवांटेज हैं। ये मैं आपसे बाद में शेयर करूँगा।
तो दोस्तों आपने सिर्फ इतना करना है कि अगर अभी आप इससे रिलेटेड क्रिप्टो करेंसीज़ या डिजिटल करेंसी से रिलेटेड कोई और इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आगे आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मैं जो भी वीडियो डालूँ वो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। इसके लिए आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। थैंक यू।